5 चीज़ें ऐसी हैं जो देंगी सर्दी और खांसी से राहत। खतरनाक से खतरनाक सर्दी और खांसी को ख़त्म करेंगे ये 5 चीज़ें। तो चलिए दोस्तों, आज का एपिसोड शुरू करते हैं। आज का विषय है हमारा सर्दी और खांसी को ख़त्म करना घरेलू आसान उपचार से। किस तरह से आप अपनी सर्दी और खांसी को ख़त्म कर सकते हैं। वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा। 5 चीज़ों के माध्यम से आपको, 5 घरेलू नुस्खों के माध्यम से आपको खतरनाक से खतरनाक सर्दी और खांसी को ख़त्म करने का नुस्खा बताया गया। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं हर्बल टी। जी हाँ दोस्तों, हर्बल टी के माध्यम से सर्दी और खांसी को ख़त्म करने के लिए हर्बल टी सबसे ज़्यादा फायदेमंद रहेगा। इसके अलावा दोस्तों अदरक, जी हाँ दोस्तों गिंगर यानी अदरक, इसके द्वारा भी आप सर्दी खांसी को ख़त्म कर सकते हैं। इसके अलावा शहद, क्योंकि उसमें एंटीऑक्सीडेंट और फाइबर होते हैं जिसकी वजह से सर्दी खांसी ख़त्म हो जाती है। इसके अलावा गार्लिक यानी कि लहसुन, क्योंकि लहसुन को तो आयुर्वेदिक में पुराने से पुरानी पद्धति के अंदर भी इसका इस्तेमाल होता आ रहा है और आज भी इसका इस्तेमाल हो रहा है। तो जिस तरह से अपने हृदय रोग और ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है गार्लिक यानी लहसुन, तो सर्दी खांसी खत्म करने में भी फायदेमंद है। और लास्ट में है दोस्तों क्रैनबेरी, जी हाँ दोस्तों, जिसको हम करौंदा कहते हैं। करौंदे के अंदर भी भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट और फाइबर मौजूद होते हैं जो सर्दी खांसी को जड़ से ख़त्म करते हैं। तो चलिए जानते हैं इन 5 चीज़ों के फ़ायदों के बारे में जिसके माध्यम से आप सर्दी और खांसी को ख़त्म कर सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं हर्बल टी यानी कि हर्बल चाय। ये कैलोरी फ्री होती है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट और औषधि गुणों से भरपूर ये चाय हमारे जीवन को बहुत ज़्यादा लाभकारी बनाएगी। भारत में अक्सर ऐसे लोगों की जनसंख्या बहुत ज़्यादा जो सुबह शाम चाय पीते हैं, जिनका सर चकराता है वो चाय पीते हैं, जो कहीं ना कहीं नुकसान पहुँचाती है। वो शुगर, डायबिटीज़ और एसिडिटी बनाती है। तो क्यों ना आप हर्बल टी का इस्तेमाल करें। इसके माध्यम से आप अपनी सर्दी खांसी को ख़त्म तो करेंगे, साथ ही साथ आपको ये बहुत सी दूसरी बीमारियां जैसे कि सर दुखना, डिप्रेशन, तनाव, साथ ही साथ हृदय रोग, पेट की समस्या, पाचन, कब्जियत, इसमें भी हर्बल टी का बहुत ज़्यादा योगदान रहेगा इन चीज़ों को सही करने में। तो हर्बल टी का इस्तेमाल करें और अपनी सर्दी खांसी को दूर करें। और साथ ही साथ कैंसर जैसी बीमारी से भी हर्बल टी बचाती है, क्योंकि इसमें एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर औषधि गुण होने की वजह से हर्बल टी आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद रहेगी। तो हर्बल टी का इस्तेमाल और सर्दी खांसी को ख़त्म करें। हर्बल टी का सेवन करें और पुराने से पुरानी सर्दी खांसी को ख़त्म करें। दोस्तों सर्दी खांसी ख़त्म करने के लिए दूसरा ऑप्शन आपके लिए रहेगा बेस्ट, वो है अदरक। जी हाँ दोस्तों गिंगर, क्योंकि इसमें कार्बोहाइड्रेट से युक्त भरपूर और आपकी कब्जियत को ख़त्म करने, वज़न कम करने, मोटापा कम करने, कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करने, खून को पतला करने में और साथ ही साथ हृदय रोग के लिए भी फायदेमंद रहता है अदरक यानी कि गिंगर। तो दोस्तों अदरक का इस्तेमाल करें। हर्बल टी में भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं आप। हर्बल टी में अदरक के 2-3 डल्ले डालें और उसको पीस लें और इसका सेवन करें। ये पुराने से पुरानी सर्दी खांसी को ख़त्म करने में आपकी बहुत ज़्यादा मदद करेगा। जी हाँ दोस्तों, आज से तकरीबन 100 साल पहले मेडिकल दवाएं, मेडिकल्स नहीं हुआ करते थे, तो पुरानी आयुर्वेदिक उपचार पद्धति के माध्यम से सर्दी खांसी खत्म की जाती थी। उसमें सबसे ज़्यादा काम आने वाला लहसुन, जी हाँ दोस्तों गार्लिक, जिसके इस्तेमाल से पुराने से पुरानी सर्दी खांसी खत्म की जा सकती थी, क्योंकि उसमें एंटी फंगल, एंटीऑक्सीडेंट, एंटीबैक्टीरियल गुण मौजूद होने की वजह से पुराने से पुरानी सर्दी खांसी और संक्रमण रोग को ख़त्म करता था। क्योंकि उसमें ऐसे विटामिन, ऐसे मिनरल्स, ऐसे कार्बोहाइड्रेट्स, ऐसे एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं जो खून को पतला करते हैं। हृदय रोग में फ़ायदेमंद रहता है लहसुन का इस्तेमाल। तो आप इसका इस्तेमाल करें अपने सर्दी खांसी के लिए। पुराने से पुरानी खांसी को जड़ से समाप्त करेगा लहसुन। तो लहसुन का इस्तेमाल करें। इसकी 2-3 कलियाँ आप चाहें चबा भी सकते हैं। तो ये पुरानी से पुरानी सर्दी खांसी को खत्म करने में आपकी बहुत ज़्यादा मदद करेगा। जी हाँ दोस्तों, बात करते हैं हम शहद की, कि शहद में एंटीऑक्सीडेंट, विटामिन बी, विटामिन सी होने की वजह से ये रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने में आपकी सबसे ज़्यादा मदद करता है। इसमें मौजूद विटामिन बी, विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट तत्व आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाते हैं। इसमें 12 तरह के लाभकारी फायदे आपको शरीर को मिलते हैं। इसका गाढ़ापन, जी हाँ दोस्तों, शहद का गाढ़ापन इसकी क्वालिटी है, क्योंकि इसके अंदर मौजूद ये नेचुरल शरबत है और शहद का इस्तेमाल 12 तरह की बीमारी को ख़त्म करता है। तो दोस्तों शहद का इस्तेमाल करें और पुराने से पुरानी सर्दी खांसी जैसे संक्रमण रोग को खत्म करने में शहद सबसे ज़्यादा लाभकारी रहे। तो शहद का इस्तेमाल करें और पुराने से पुरानी सर्दी खांसी को खत्म करें। दोस्तों आज के हमारे विषय का लास्ट टॉपिक, लास्ट विषय, लास्ट वस्तु क्रैनबेरी यानी कि करौंदा, जिसमें विटामिन ई और विटामिन के स्रोत है। इसमें विटामिन सी सबसे ज़्यादा पाया जाता है और एंटीऑक्सीडेंट भी सबसे ज़्यादा पाया जाता है, जो अन्य फलों की तुलना में बहुत ज़्यादा और अधिक है। तो दोस्तों इसमें 8 से 10 बीमारी, अगर इसका सेवन करते हैं करौंदे यानी क्रैनबेरी का, तो 8 से 10 बीमारी को ख़त्म करता है। साथ ही साथ सर्दी खांसी में सबसे ज़्यादा फायदा मिलता है। ये हृदय रोग, मस्तिष्क के रोग, कैंसर की बीमारी,
साथ ही साथ रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने और सबसे इम्पोर्टेंट यूरिन का इन्फेक्शन जिन लोगों को हो जाता है वो लोग भी इसका सेवन कर सकते हैं। तो ये उसमें सबसे ज़्यादा फायदेमंद और लाभकारी रहेगा। तो यूरिन के इन्फेक्शन के साथ साथ सर्दी खांसी को भी खत्म करता है। क्रैनबेरी यानी कि करोंदा इसका इस्तेमाल करें और इससे होने वाले फायदों का लाभ उठाएं। इन 5 चीज़ों की वजह से पुरानी सर्दी खांसी खत्म कर सकते हैं। तो दोस्तों इन 5 चीज़ों का सेवन करें और सर्दी खांसी को खत्म करें। इसी से जुड़े सवालात के लिए आप हमें कमेंट कर सकते हैं। अगर आपको ये एपिसोड अच्छा लगता है तो वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। आपको जो कुछ सुझाव हैं हमें कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों, करीबी मित्र, रिश्तेदारों में। वीडियो को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों नेक्स्ट टाइम आपके साथ जल्द मुलाकात होगी। तब तक के लिए गुड बाय।